गाइस, तो कैसे आप सब लोग भाई। आज हमें वो गुल्लक है और 6 महीने में पैसे इकट्ठे हुए इतने, ठीक है। तो आज भाई देख लेते हैं तोड़ के कितने क्या क्या पैसे निकलते हैं, ठीक है। तो भाई सब एक्साइटेड हो। तोड़ने से पहले भाई सारे एक बार सब्सक्राइब कर दो और भाई तोड़ रहा हूँ, ठीक है। भाई निकले इतने ही हैं, लेकिन ये देखो आप, कमेंट करके बताओ कितने हो गए होंगे। कमेंट करके बता दो कितने